देख इसको भाई साहब इंच का भी मूर्ति कन खड़े ही। भाई साहब एक बार हाथ हिलायो तो देख इसको हाथ हिला रहे हैं कान का सारा। अगर आप माइक लगा रहे हैं तो बा पूरी आवाज है जी थाने फोन में क्लियर सुनेगी। कुछ ना कुछ बोलूंगा बस सुनेगा बन भी अगर सुनाई दे रही होगी। हेलो क्या नाम है भाई साहब धरो मतन क्या बोले हूँ सुने आगे। अभी यह चीज तो रियल है कि मज को पूछे अपन इतनी दूरी है कि मैं धीरे से बोले अपन सुने बने लेकिन कनेक्शन दोनों को ये इनको है कि वह मूर्ति के अगर भी के मुंह लगा के कुछ बोला तो ये कान में आवाज आवेगी। ये मूर्ति के मुंह कन बोले तो भी के कान में आवाज आवेगी।